और ये नहर फिलहाल पानी जमा है। इसमें अभी हमें कुछ लोग दिखे हैं, कुछ सांप दिखे हैं, कुछ मछलियाँ दिखी हैं। पूरी तरीके से तालाब बन चुका है। खेती करने वाले जो किसान है वो उन्नत नहर में होल करते हैं। उस होल के कारण आज ये निकराव रूप लिया है पानी में। ये कितने पंप दिख रहे हैं आपको? ये सुबह 10 बजे लगे, ये सुबह कोई कंपनी का, ये सब अभी फॉर्मेलिटी पूरी हो रही है। दिल्ली के बवाना इलाके में दबे पाव हुए तालाब में किसी को संभलने का मौका नहीं दिया। उसके बाद जेजे कॉलोनी पानी पानी। आपको यकीन हो या ना हो, लेकिन प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। कमर तक पानी में डूबा ये इलाका देश की राजधानी दिल्ली के बवाना का है। देखा, सड़कों पर 3 से 4 फीट पानी भरा है। मतलब यहाँ गाड़ियों की जगह नाव आराम से चल सकती है। का बवाना इलाका इस वक्त आप देखिए कितने पानी में डूबा हुआ है। ये इलाका है बवाना का, और आप जहाँ तक देखेंगे वहाँ तक ऐसा लगेगा कि लोग किसी नदी को पार कर रहे हैं, जबकि ये उनके घर की बाहर की सड़क है। पिछले कुछ दिनों पहले यहाँ के लोगों ने प्रशासन से कंप्लेन भी की कि पास की नहर से पानी लीक हो रहा है, लेकिन प्रशासन ने उसके पर कोई ध्यान नहीं दिया। और उसके बाद इस नहर की दीवार टूट गई, और उसके बाद देखिए यहाँ का क्या हुआ, इस जगह की हालत देखिए। अंदर मैं इधर घूम के आई हूँ, मैं कल रात ही घूम रही हूँ, मेरे को रात घूमना है भैया। देखिए अंदर इतना बड़ा स्थिति, मेरे पास पानी भी नहीं है, खाना भी नहीं है, और जो अभी आगे कह रही हमने खाना ही अंदर पानी में पता से कुछ भी नहीं है। तो एनडीआरएफ की जो टीम आई है वो आई सुबह 5 बजे करीब, जबकि हमने सूचना रात के 2 बजे से शुरू करती थी, और वो एनडीआरएफ की टीम आकर भी हम पे एहसान करती गई है। बवाना की जेजे कॉलोनी में जब लोग सुबह सोकर उठे तो उन्होंने देखा कि वो चारों तरफ से तालाब से घिरे हुए हैं। अब समझिए कि बिना बारिश के राजधानी दिल्ली का बवाना इलाका कैसे डूब गया। दरअसल बवाना में मुरक नहर में पानी का बहाव इतना तेज हो गया कि किनारों ने सैलाब के आगे सरेंडर कर दिया, जिसके बाद मुरक नहर का पानी निचले इलाकों में भरना शुरू हुआ और फिर भरता ही चला गया। नहर के उस हिस्से पर हम लोग पहुंचे हैं जहां से की दीवार टूटी है और सारा पानी बवाना के अंदर चला गया। ये देखिए, आप देख सकते हैं, यही वो हिस्सा है जहां पे ये पानी सारा अभी भी अंदर जा रहा है। प्रशासन इसको रोकने की कोशिश कर रहा है, अभी तक ऐसी कोई सफलता मिली नहीं है। एक तरफ से पानी का बहाव, मैं अपने कैमरा पर्सन से अनुरोध करूंगा कि आपको दिखाएं पैन करके कि किस तरीके से पानी के बहाव को एक तरफ से रोका गया है, और अब दूसरी तरफ से क्या जुगत लगा करके इसको डाइवर्ट किया जाएगा, ये अब सरकार सोच रही है। देखिए, बड़े सरकारी अधिकारी यहाँ पहुंच चुके हैं। देखा, बुधवार रात मुनक नहर का एक हिस्सा टूटने से कैसे जेजे कॉलोनी के घरों में कई फीट तक गंदा पानी भर गया। अब पानी निकल रहा है, लेकिन सैलाब के साथ आया कीचड़ अभी भी लोगों को परेशान कर रहा है। देखिए हालात यहाँ पर, ये घर ऐसा इनको मिला मौका ही नहीं।